हाय हेलो नमस्ते गाइज। मैं हूँ प्रीति और मैं आज अभी ठंडी का मौसम चल रहा है। मैं कर्नाटक में बेलगाम सिटी में रहती हूँ। तो अभी फिलहाल पूरा इंडिया में ठंडी का सीजन चल रहा है। तो नॉर्मली बच्चे को खांसी और जुकाम ये तो कॉमन थिंग्स है। तो ये कॉमन थिंग्स से कैसे आप छुटकारा पा सकते हैं और इसके बारे में मैं सीरीज बनाने वाली हूँ जो बच्चे का इम्यूनिटी कैसे बढ़ाए और बच्चे को एक्सटर्नल केयर कैसे करें। मतलब डॉक्टर के अलावा हम क्या क्या फर्स्ट एड में केयर करें। तो बच्चे के मतलब फीवर के साथ ऐसे मतलब साइड इफेक्ट के साथ कोल्ड और कफ नॉर्मली लास्ट में बच जाते हैं। तो इसको हम ऐसे कैसे कि मतलब होम रेमेडी से हम घर में ही इसको ठीक करें। और इसके लिए आपका मतलब बच्चे का कैसे कि गला खराब होना या गुरगुर करना, बच्चे को सोने का प्रॉब्लम हो जाना, ये सब प्रॉब्लम्स के लिए एक ही उपाय है कि आप वेपो रब रहता है ना, उसको आप बच्चे के तलवे पे ऐसे रब करें। मतलब वेपो रब एक ही एक चीज है, उससे आप रातों रात बच्चे का इस प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा सकते हैं। जैसे कि आपको वेपर रब लेके उसके तलवे पे थोड़ा सा मसाज करे जो उसके सोने के टाइम पे ये काम करे। उसको ये वेपर रब लगाने के बाद उसको बाहर नहीं जाना चाहिए। वो कब सोता है ना तभी उसके तुरंत बाद ही आपको उसके चेस्ट को और पीठ को और तलवे पे उसको अच्छे से थोड़ा सा स्मूथली मसाज करे वेपर रब लगा के। तो इससे क्या हो जाता है कि वो सो के उठने के तुरंत बाद वो बेटर फील करना स्टार्ट कर देता है और अच्छा भी नींद लेता है। तो वो मतलब बच्चा अच्छे से मतलब उठने के तुरंत बाद वो खेलने चला जाता है। तो वेपर अभी बच्चे के लिए कैसे वाला होना चाहिए, उसमें केमिकल फ्री होना चाहिए और बच्चे को मतलब सांस लेने में वगैरह ज्यादा मतलब हार्ड फ्रेग्रेंस नहीं होना चाहिए। इसके लिए मैं सजेस्ट करूंगी ये वाला आईएमसी का बाम जो विक्स वेपर अप जैसे ही आता है। तो इसमें पूरा मतलब ये मेड इन इंडिया भी है और इसमें पूरा नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है। तो यू कैन यूज इट फॉर आफ्टर 3 मंथ्स बेबीज। आप 3 मंथ्स तक बच्चे को ये लगा नहीं सकते। तो ये बच्चे के 3 मंथ्स के आफ्टर आप बच्चे की फ्रेग्रेंस के अकॉर्डिंग या बच्चा कैसा मतलब फील कर रहा है उसके अकॉर्डिंग आप लगा सकते हैं। उसके साथ आप उसको थोड़ा सा नीलगिरी का तेल आता है ना, उसको मतलब क्या कपड़े पे थोड़ा सा छिटकारा ऐसे लगाने से भी उसका ब्रीथिंग अच्छे से वो ब्रीथ ले सकता है। उसके साथ आप मतलब ज्यादा ही है प्रॉब्लम तो आप खांसना और जुकाम ज्यादा ही है तो आप बाथरूम में गर्म पानी छोड़कर बच्चे को उधर लेके जाके उधर बिठने से वो स्टीम ले सकता है 5 मिनट के लिए। उसके साथ खेलने से आराम से वो अच्छे से स्टीम ले सकता है। उसके बाद उसको आप क्लीन करके उसको वेपर अब अच्छे से लगा के आप सुला सकते हैं। और इसके साथ आप नेसो क्लियर भी उसके नाकों में इस तरफ और इस तरफ एक एक बूंद डालने से भी उसके मतलब नोजस क्लियर हो जाएंगे दोनों पोल्स। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो गाइज प्लीज डू शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। सो थैंक यू गाइज फॉर लिसनिंग।